वेलकम टू स्नेहास फूड जोन। आज हम बनाएंगे इम्यूनिटी बूस्टर काढ़ा। इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। 1/4 टीस्पून अजवाइन ले ली है हमने, जिसे कैरम सीड्स भी कहते हैं। 4 काली मिर्च ले ली है। छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का ले लेंगे हम। ये सौंठ पाउडर है, जिसे ड्राई जिंजर भी कहते हैं। ये कुछ किशमिश है, करीब 10 से 12। ये अड़ुलसा के पत्ते हैं। देखिए इस तरह से ये पत्ता होता है। ये पत्ते हमें 2 ले लेने हैं। तुलसी के पत्ते ले लेंगे हम 4 से 5। अब जो मसाले थे उसे हम कूट लेंगे। ये पत्ते हम हाथ से ही तोड़ लेंगे। थोड़ी सी डंडिया भी ले लीजिए। तुलसी के पत्तों को भी हम हाथ से इसी तरह से तोड़ लेंगे। अब हम काढ़े के लिए पानी ले लेते हैं। मैंने इस कप से 5 कप पानी लिया है। जो कुटा हुआ मसाला था वो डाल देंगे। ये सूंठ पाउडर है, जिसे ड्राई जिंजर भी कहते हैं। ये 1/4 चम्मच डाल दिया है हमने। ये किशमिश है, 10 से 12, वो भी डाल दी है हमने। ये पत्ते जो हमने तोड़ के रखे थे अड़ुलसा और तुलसी के। अब हम इसे उबलने देंगे। अब हम इसे करीब 5 मिनट के लिए उबलने छोड़ देंगे और गैस बंद कर देंगे 5 मिनट बाद। फिर इसे छान के हम पी सकते हैं। खाली पेट पीने से इसके ज़्यादा फायदे हैं। देखिए हमारा काढ़ा रेडी है। मैंने इसे एक कप में निकाल लिया है। इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये आपकी इम्यूनिटी बूस्ट करने में ज़रूर हेल्प करेगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। बाय बाय।